एक्सट्रीम ठंड में सर्दी और खांसी कॉमन हो जाती है, पर टेंशन बिल्कुल मत लो, फास्ट रिलीफ पॉसिबल है। अदरक के छोटे टुकड़े पर थोड़ा सा नमक लगाकर चबाओ, ये खांसी को धीरे धीरे काम करता है। सब्सक्राइब कर लो, वरना खांसी बोलेगी मैं यहीं रहने वाली हूँ। रात को गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पियो, ये थ्रोट को सूदे करता है और इन्फेक्शन कम करता है। अजवाइन डालकर स्टीम लो 5 मिनट, नाक खुल जाती है और चेस्ट लाइट फील होती है। लाइक कर दो, वरना वायरस बोलेगा इसको डर ही नहीं लगता। कमेंट में रिलीफ ऑन लिखो और शेयर कर दो अपने उस दोस्त को जिसको हमेशा सर्दी रहती है। YouTube शॉर्ट्स के लिए रोज के कोल्ड कॉफ रेस्क्यू टिप्स चाहिए, सब्सक्राइब करो। नेक्स्ट इमरजेंसी हैक जल्दी आ रहा है, इंस्टा पर भी फॉलो कर लो, वहां फास्ट रिलीफ रील्स मिलती हैं।